इमेजिन तुम छोटे हो और एक मॉन्स्टर मशीन तुम्हें सक करने आ रही है। पिक्चर दिस, तुम एक मिनी ह्यूमन हो, कारपेट पे भाग रहे हो और पीछे से वैक्यूम क्लीनर टॉर्नेडो की तरह सब कुछ खींच रहा है। डस्ट बनीज भी नहीं बच पा रहे भाई। बचने का एक ही तरीका, कारपेट के फाइबर्स को रोप्स की तरह पकड़ो, पूरा टार्जन स्टाइल। लेकिन अगर सक्शन ज्यादा स्ट्रांग हो गया तो सीधा क्लीनर के अंदर, वहां सिर्फ डस्ट का तूफान, सांस भी नहीं मिलेगी। मतलब गेम ओवर। अब बताओ, तुम्हारे रूम में सबसे ज्यादा कचरा कहाँ छुपा है? बेड के नीचे, कबर्ड के पीछे? सच सच कमेंट करो और ऐसे ही सर्वाइवल हैक्स के लिए बिट साइज स्टोरीज को सब्सक्राइब करना मत भूलना।